हमें हिचकी क्यों आती है, आइए जानते हैं। हिचकी हमारे पेट में मौजूद डायफ्राम के सिकुड़ने से आती है। डायफ्राम ऐसे कंडक्ट और रिलैक्स होकर हमें सांस लेने में हेल्प करता है। डायफ्राम के साथ हमारे वोकल कॉर्ड के ग्लोटिस मसल भी खुलते और बंद होती है। सीधे तौर पर कहे तो डायफ्राम लंग्स और ग्लोटिस एक साथ कोऑर्डिनेशन में काम करता है, जिस वजह से हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं। लेकिन कभी कभी ज्यादा खाने से या ओवर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीने से या फिर ज्यादा तीखा खाने के कारण हमारा स्टमक ऐसे फूल जाता है, जिससे इन तीनों ऑर्गन का तालमेल बिगड़ जाता है और ग्लोटिस मसल ऐसे बार बार झटके से खुलता है, जिसे हम हिचकी कहते हैं।